otherwise it is not applicable. So we discuss about these two, higher and lower concentration. Also we discuss about pore concentration. If we have a pore concentration and we prepare one intermediate concentration, so how to perform calculation. Now there is also one technique to perform a allegation method. If there is only a three concentration are given, okay, for example, if we have a 10%, we have a 20% alcohol and we have a 30%, and we want to prepare a for example 15% of that we want to prepare from this mixture. From this mixture we want to prepare a 15%. So how to perform a calculation? Okay, so first, if we determine the intermediate of 15, so it is also between 10 and 20, 10 aur 20 ke beech mein bhi hai wo, aur 20 aur 30 ke beech mein, 15 is not between the 20 or 30, to in dono ka jo hum perform karenge wo nahi karenge. Yes, but it must be lies between 13 and 10. So yahan pe calculation kaise hoga? 10 minus 15, it gives you a 5. So that is one answer. 10 minus 15, it gives you a 5. Yeah, 5. Yeah. Okay. 10, 20, and 30. Requirement concentration is 15. Okay. So 15, 10 minus 15, it gives you a 5. 20 minus 15, it also gives you a 5. Okay. So here, if you take a 5 ml of 10%, 20 ml of 5 ml of another 20%, so it gives you a 50% mixture. But if you want to mix this ingredient also, yes, then hello, Avesh. Okay. So here 10% is 20% and 30% alcohol, and we want to mix them like that. Their mixture is prepared for the 50%. So here we now take 10 and 30. 10 minus 15, it gives you a 5, and 13 minus 50, it gives us a 15. So यहाँ पे 15 लिखेंगे, यहाँ पे 5. Now अभी इसकी calculation कैसे करनी है? You have to take of 5 parts, या उसको बोलो 5 ml, 5 ml of 30% alcohol, 5 ml of 20% alcohol, and 5 ml तो पहले से ही था, इसका 20 के साथ जब allegation किया तो, अब now 30 के साथ इसका allegation किया तो answer आया 15. So total 5 plus 15, it gives you a, so you have to take a 20 ml of alcohol of 10%. So that is the method for the, if your ingredient is not 2 or 4, okay, odd form mein ho, to even mein hai to koi problem nahi hai, even mein 2 hai, 4 hai, 6 hai, 8 hai, 10 hai, uske liye koi problem nahi hogi. But if your इंग्रेडिएंट या मिक्सचर बनाने के लिए जो चाहिए वो अगर ऑड में है, एक फॉर एग्जांपल 3 इंग्रेडिएंट लेके बनाना है, 5 इंग्रेडिएंट लेके मिक्सचर बनाना है, तो उसमें हमको सिंपल वही जो बेसिक वाला रूल था वो याद रखना है कि योर मिक्सचर, योर रिक्वायर्ड अमाउंट मस्ट बी लाइज बिटवीन हायर एंड लोअर. इसके बीच में आप एलिगेशन कर रहे हो, उस एलिगेशन में आपका जो मिक्सचर रिक्वायर्ड मिक्सचर है वो होना चाहिए. Okay, so is one pending. एक ही चीज थी जो pending थी अभी तक, ये हमने discuss कर लिया था last lecture में. Now we move to the proof spirit. What is proof spirit and how to calculate proof spirit? So what is proof spirit? Proof spirit is a just a strength. अरबा alcohol का एक amount है, एक concentration है जो generally
that is used in a pharmaceutical manufacturing or that is used in a another pharma industry. So it's about this concentration. Fiction. Just like for example, in India, there is a 57.1% volume by volume. अगर इतने कॉन्सेंट्रेशन का अल्कोहल है, ये कॉन्सेंट्रेशन इसका मीनिंग क्या हुआ? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वेट बाय वेट वॉल्यूम बाय वॉल्यूम 57.1% इज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस फिगर 57.1% इज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम 57.1 ml up to 100 alcohol ane baki nu pani yes pani 100 ml banane ke liye agar aap 57.1% usme ethanol ya alcohol hai aur up to 100 ml karne ke liye aapne water dala so that is only the 57.1% volume by volume mixture or alcohol so that concentration of alcohol is known as a 100 proof spirit. So proof spirit kya hai? It is one term which are used to deter to express the alcoholic strength. Jaise ki humne pehle bhi dekha tha ki for example volume by volume. Ye koi unit nahi hai. Samajh lo ye jo unit yahan pe jo dikh rahe hai. Volume by volume, weight by volume, weight by volume. Ye unit nahi hai. These are some expression which are used for the percentage determination. कितने amount में solvent है, कितने amount में solute है. Same. Proof spirit कोई unit नहीं है, ये एक expression है. मैं आप express कर सकते हो कि कितने amount में alcohol होगा इसमें. For example, अगर आपने India में 100 proof spirit वाला alcohol export किया है, India से export किया है या India में import किया है, so what concentration of alcohol is there? 57.1%. So that is just a expression of alcoholic strength. एक expression है जो alcoholic strength को बताता है. Means अगर कहीं पे ऐसा लिखा है कि that alcohol is 100 proof spirit, so you have to understand this 57.1% volume by volume. आपको ये समझ जाना है कि उसका alcohol का जो concentration होगा वो कंसंट्रेशन कितना होगा उसका 57.1% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम कितने अमाउंट में होगा वो अल्कोहल इसमें कितने अमाउंट में अल्कोहल है वो वाटर है वो हमको पता चल जाएगा इफ वी नो द प्रूफ स्पिरिट ऑफ अल्कोहल ओके परसेंटेज बताने की जरूरत नहीं है सिर्फ लिया प्रूफ स्पिरिट बताओ सो देयर आर आल्सो सम टर्म्स व्हिच आर यूज्ड जैसे कि प्रूफ फाइट बट इट्स अ प्रूफ प्रूफ स्पिरिट प्रूफ स्ट्रेंथ प्रूफ गैलन ये सब टर्म है जो यूज होते हैं अल्कोहल की स्ट्रेंथ बताने के लिए ये अल्कोहल कितना स्ट्रॉन्ग है और कितना लोअर डाइल्यूटेड अल्कोहल है ओके सो हियर फर्स्ट वी गो विद द प्रूफ स्पिरिट ये तीनों वर्ड हम देखेंगे किस तरह से यूज होते हैं फर्स्ट वर्ड इज द प्रूफ स्पिरिट तो प्रूफ स्पिरिट क्या होता है तो सिंपल सी बात है इट इज अ डिफाइंड मिक्सचर ऑफ दो एक तो एब्सोल्यूट अल्कोहल मींस प्योर अल्कोहल जिसमें वाटर ना हो मतलब एब्सोल्यूट अल्कोहल एंड वाटर इन सच अ वे दैट मिक्सचर्स स्पेसिफिक ग्रेविटी इज 0.919 ये उसकी डेफिनेशन अभी यूएसए में क्यों अलग है और इंडिया में क्यों अलग है ये इसी से आपको पता चल जाएगा ओके व्हाई स्पेसिफिक ग्रेविटी कोई मिक्सचर की अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी जीरो अल्कोहलिक मिक्सचर की स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.9197 है तो उसको आप प्रूफ स्पिरिट या वन प्रूफ स्पिरिट बोल सकते ओके इट इज डिफाइंड एज अ मिक्सचर ऑफ एब्सोल्यूट अल्कोहल एंड वाटर इन सच अ वे दैट इट्स मिक्सचर यहाँ पे इंडिया में क्या है अभी हमने मिक्स करते गए अल्कोहल को 57.1% अल्कोहल हुआ तब उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी 0.9197 हो अभी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है ये तो सबको पता है व्हाट इज स्पेसिफिक ग्रेविटी यस
anyone know about the specific gravity? Nobody. Density of an object. Yes, yes. Density of our sample mixture. When we compare density of our sample mixture with the comparison of water, so that is known as a specific gravity. Specific gravity. Okay. So स्पेसिफिक ग्रेविटी अगर 0.9197 है तो उसका मीनिंग है कि आपका जो प्रिपरेशन है वो 100 प्रूफ स्पिरिट है, ओ 100 प्रूफ स्पिरिट है, ओके। सो 100 प्रूफ स्पिरिट का मतलब ऐसा वॉल्यूम से नहीं है, वो कंसंट्रेशन। 100 प्रूफ स्पिरिट का जो अंडरस्टैंडिंग है वो वॉल्यूम से नहीं है, मीन्स 50 ml या 100 ml होना चाहिए, ऐसा मीनिंग है। इसका मीनिंग है 100 प्रूफ कि इतना कॉन्सेंट्रेशन है, चाहे वो 1 ml हो, 2 ml हो या 10 ml। ओके, व्हाइल इन यूएसए 50% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम इज नोन एज अ 100 प्रूफ स्पिरिट, उसी को बोलते हैं 100 प्रूफ स्पिरिट। थोड़ा सा डिफरेंट है एज कंपेयर टू इंडिया, बिकॉज़ एटमॉस्फेयर, ड्यू टू एटमॉस्फेयर और ड्यू टू दैट देयर कॉन्सेंट्रेशन इज 50%। 50% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम अल्कोहल होगा तो उसको आप क्या बोलेंगे, 100 प्रूफ स्पिरिट। बाकी डेफिनेशन वही है, सेम डेफिनेशन एज पर द इंडिया एंड यूएसए। सो इन इंडिया 57.1% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम इज कंसीडर एज अ 100 प्रूफ स्पिरिट, और उसी को अगर आप 1% के लिए कैलकुलेशन करना चाहो कि अगर 1% अल्कोहल हो तो उसको आप कितना प्रूफ स्पिरिट बोल सकते हो, सो दैट इज 1.75। ओके, सिंपल सा कैलकुलेशन है कि अगर 57.1% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम है तो हम उसको 100 प्रूफ स्पिरिट बोल सकते हैं, तो 1% हुआ तो कितना, सो इट गिव्स यू अ 1.753 प्रूफ स्पिरिट, 1% अल्कोहल का प्रूफ स्पिरिट इतना होता है। ओके, सो प्रूफ, अगर आपको कहीं पे प्रूफ स्पिरिट दिया हो तो आप उससे परसेंटेज भी निकाल सकते हो उसका। ये नीचे सिंपल सा वही ऊपर के हिसाब से हमने एक इक्वेशन सिंपल बनाया है कि प्रूफ स्पिरिट इज इक्वल टू परसेंटेज अल्कोहल, प्रूफ स्पिरिट इज इक्वल टू परसेंटेज अल्कोहल एंड मल्टीप्लाई विद द 1.753। ओके, सिंपल बात है कि अगर 1% का कितना है 1.75 है, तो 5% का कितना होगा तो 5 × 1.75, 10% का कितना होगा तो 10 × 1.75। तो ये इक्वेशन से आप फाइंड आउट कर सकते हो कि प्रूफ स्पिरिट किया हुआ, या परसेंटेज भी फाइंड आउट कर सकते हो अगर आपके पास प्रूफ स्पिरिट है। फॉर एग्जांपल मैंने बोला कि एक लिक्विड है जिसका प्रूफ स्पिरिट 70 है, ओके 70 प्रूफ स्पिरिट है, तो उससे आप उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा ये भी मेजर कर सकते हो। ओके, मगर हम ऐसे नहीं बोलेंगे कि 70 प्रूफ स्पिरिट है या 80 प्रूफ स्पिरिट है। हम इससे इसके लिए दो वर्ड यूज होते हैं, दैट टू वर्ड आर रिलेटेड विद द प्रूफ स्ट्रेंथ, ओवर प्रूफ या अंडर प्रूफ। मीन्स आपका जो 100 प्रूफ स्पिरिट है उससे ज्यादा प्रूफ है कि उससे कम कॉन्सेंट्रेशन वाला है, उसको डिटरमाइन करने के लिए दो वर्ड यूज होते हैं। ओके, और ये किस में रिप्रेजेंट होते हैं, डिग्री में, डिग्री में रिप्रेजेंट होते हैं। जैसे कि हमने बोला कि ये 70 डिग्री ओवर प्रूफ सॉल्यूशन है, ये 70 डिग्री अंडर प्रूफ सॉल्यूशन है, ये 20 डिग्री ओवर प्रूफ सॉल्यूशन है या 20 डिग्री अंडर प्रूफ है। जब भी ओवर प्रूफ का मीनिंग आए तो उसका मतलब क्या है कि उसका कॉन्सेंट्रेशन 50% से ज्यादा होगा एज पर यूएस। अगर अंडर प्रूफ है तो उसका मीनिंग क्या हुआ कि 50 से कम होगा। अभी कितना कम है, क्या कॉन्सेंट्रेशन है, वो हम कैलकुलेशन से डिटरमाइन कर सकते हैं। ये कब यूजफुल रहेगा, जब फॉर एग्जांपल इफ वी इंपोर्ट अल्कोहल फ्रॉम द यूएसए और सम अदर फॉरेन कंट्री, तो जनरली अल्कोहल इज प्रोवाइडेड टू प्रूफ स्ट्रेंथ, और प्रूफ गैलन में उनकी क्वांटिटी दी होगी, प्रूफ स्ट्रेंथ में दी होगी, ओके, और प्रूफ स्पिरिट में भी वो मेंशन करते हैं। तो उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट किया जाए, इसके लिए ये हेल्पफुल।
Okay, कई बार in Latin prescription also they write a proof spirit, quantity of alcohol into a proof spirit or proof stand. तो उसको लेटिन में से किस तरह से इंग्लिश मैट्रिक में कन्वर्ट किया जाए दैट वी कैन फाइंड आउट विद हेल्प ऑफ दिस कैलकुलेशन. सो हियर इफ वी मेंशन आवर प्रिपरेशन इज अ 70 डिग्री ओवरप्रूफ, यहाँ पे अगर ऐसा लिखते हैं कि हमारा कोई प्रिपरेशन है जो 70 डिग्री ओवरप्रूफ है, ओवरप्रूफ, ओके ओके, ओवरप्रूफ सॉल्यूशन, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा? अगर उसका स्ट्रेंथ जो हाउ मच अमाउंट ऑफ प्रूफ स्पिरिट या उसको बोलते कितने कॉन्सेंट्रेशन में हुआ, तो अगर प्रूफ स्पिरिट फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे एक इक्वेशन है इसके लिए. ओके, फॉर एग्जांपल 70 डिग्री प्रूफ स्ट्रेंथ है, तो यहाँ पे आपने लिख दिया 70 इज इक्वल टू प्रूफ स्पिरिट माइनस 100, प्रूफ स्पिरिट माइनस 100. अभी इसका आंसर अगर पॉजिटिव आ रहा है तो वो ये तो यहाँ पे तो हमने ओवर प्रूफ और अंडर प्रूफ ले लिया है. अगर ओवर प्रूफ और अंडर प्रूफ नहीं लिया है और हमको फाइंड आउट करना है कि ये कितना ओवर प्रूफ है कितना अंडर प्रूफ है, तो भी ये इक्वेशन हेल्पफुल है कि अगर प्रूफ स्ट्रेंथ किसी लिक्विड की फाइंड आउट करनी है तो प्रूफ स्पिरिट माइनस 100, अगर ये पॉजिटिव आंसर आता है तो उसको ओवर प्रूफ बोलेंगे, अगर नेगेटिव आंसर आता है तो उसको अंडर प्रूफ बोलेंगे. ओके, अभी इसके लिए दो चार एग्जांपल डिस्कस कर लेते हैं कैसे इसको वर्क करेंगे. फॉर एग्जांपल मैंने आपको बोला कि चलो यू हैव टू फाइंड आउट 60% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम अल्कोहल, अल्कोहल है उसका प्रूफ स्पिरिट कितना हुआ, तो उसका प्रूफ स्पिरिट कैसे निकालोगे आप? अगर कोई 60% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम का अल्कोहल है उसको मुझे प्रूफ स्पिरिट में उसका कैलकुलेशन चाहिए, तो उसको कैसे कैलकुलेट करोगे सर? मल्टीप्लाई बाय 1.75. यस, सिंपली 60 × 1.753. इसका जो आंसर आ रहा है दैट आंसर इज योर प्रूफ स्पिरिट. क्या आंसर है इसका? 105 and 18. So ये आंसर हुआ हमारा, ये प्रूफ स्पिरिट था. ओके, अभी फॉर एग्जांपल इसी कॉन्सेंट्रेशन हम कह हमारे पास प्रूफ स्पिरिट है, बीसी की प्रूफ स्ट्रेंथ निकालनी है, प्रूफ स्ट्रेंथ निकालनी है, तो उसके लिए ऊपर वाला इक्वेशन है कि प्रूफ स्पिरिट आपके कितने हुए 105.80, ओके, माइनस 100, माइनस 100 करो, आंसर क्या आ रहा है अप्रोक्सीमेटली 5.18. मगर ये आंसर हमारा प्लस में है या नेगेटिव में नहीं है या पॉजिटिव में, इसको क्या बोलेंगे 5.1 डिग्री ओवरप्रूफ सॉल्यूशन. ओके, इसको सुपर स्पीड ले जाएंगे तो 5.18 डिग्री ओवरप्रूफ सॉल्यूशन. तो इस तरह से आप अभी देखो इंपोर्ट करेंगे तो उसके ऊपर ऐसा ही लिखा होगा कि यू हैव टू इंपोर्ट 20 डिग्री ओवर अंडर प्रूफ सॉल्यूशन. चलो ऐसा कोई एग्जांपल डिस्कस करते हैं, 20 डिग्री अंडर प्रूफ सॉल्यूशन है उसका, ये परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम अल्कोहल में उसको कन्वर्ट करो. तो हाउ यू कन्वर्ट दिस, कैसे कन्वर्ट करोगे इसको? 20 डिग्री अंडर प्रूफ सॉल्यूशन है उसका मीनिंग क्या हुआ कि 100, यही इक्वेशन निकालो, प्रूफ स्ट्रेंथ हमको दी हुई है 20, प्रूफ स्ट्रेंथ दी हुई है प्लस 100 कर देंगे, प्रूफ स्पिरिट हमको पता नहीं है, ओके, और माइनस 100, तो इट बी गिव्स अस, अगर प्रूफ स्पिरिट निकालना है हमको, प्रूफ स्पिरिट निकालना है हमको, ओके, तो इट विल बी अ 20 प्लस प्लस 120 नहीं, प्लस 120 नहीं आएगा, ये 100 में इसका आंसर माइनस में होना चाहिए तभी इसको अंडर प्रूफ बोलेंगे. 80 सर, 80 आएगा ना ये,
माइनस आना चाहिए, माइनस 80 हुआ ओके। फिर इसका माइनस का कोई काम नहीं है वैसे, ये इसका अगर प्रूफ स्पिरिट 20 डिग्री ओवर प्रूफ हो गया, इसका प्रूफ स्पिरिट निकालना है तो 100 80 इनटू 1.753 क्या आंसर आ रहा है? अभी देखो ये कैलकुलेशन सही है कि नहीं, उसके लिए आप रिवर्स चलो कि अगर 45, 73 अरे चलो 40 को ही लेके चलते हैं, 40 डिग्री परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम कॉन्सेंट्रेशन, 40 वॉल्यूम बाय वॉल्यूम कॉन्सेंट्रेशन है तो उसका प्रूफ स्ट्रेंथ निकालो। तो फर्स्ट वी हैव टू डिटरमाइन प्रूफ स्पिरिट, प्रूफ स्पिरिट डिटरमाइन करने के लिए 40 × 1.753 ये आएगा, 40 × 1.753 करने के लिए प्रूफ स्पिरिट हमारा आया 7.12 माइनस 100 माइनस 100 ओके सही बात, 40 डिग्री है तो 40 डिग्री वो तो कम ही है 57 से। देखो एक कॉमन सी बात ये याद रखना है कि अगर किसी वक्त क्या भी कॉन्सेंट्रेशन 57.1 डिग्री से 1% से कम है तो उस कॉन्सेंट्रेशन को आप अंडर प्रूफ बोल सकते हो ओके। उसको क्या बोलेंगे हम? अंडर प्रूफ सॉल्यूशन, ये अंडर प्रूफ होगा अगर इससे कम वाला कॉन्सेंट्रेशन, इससे ज्यादा वाला कॉन्सेंट्रेशन होगा तो उसको क्या बोलेंगे? ओवरप्रूफ। सो आपका आंसर उसी हिसाब से आना चाहिए। यहाँ पे हमारा नेगेटिव आया, नेगेटिव मीन्स हमने जो 40% लिया था वो तो अंडरप्रूफ ही था, अगर कितना डिग्री अंडरप्रूफ था उसको बोल सकते 29 डिग्री अंडरप्रूफ प्रिपरेशन ओके। तो ये अंडरप्रूफ और ओवरप्रूफ का टोटल क्लियर है? यस सर, यस सर, यस सर, यस सर।